ओह वाह, ये तो एक मैजिकल बकेट है। 1 नंबर में क्या निकलेगा? अरे वाह, इसके अंदर तो एक बेबी निकला है। ये क्या है? अच्छा, ये तो दूध पी रहा है। चलो बेबी यहाँ पे बैठ जाओ। क्या हुआ क्या हुआ? अच्छा, इसको पानी पीना है। चलो इसको पानी पिला देते हैं। तो हम इसके अंदर पानी भरेंगे। ये भर दिया और अब इसको पिला देंगे। लो पानी पी लो। तो देखो ये पानी पी रहा है। अब इसकी बोतल के अंदर भी हम पानी भर देंगे। लो ये रहा। तो ये पानी हमने भर दिया। ओके, अभी 2 नंबर में क्या निकलेगा? 2 नंबर में है, अरे वाह, इतना बड़ा ट्रैक्टर। तो ट्रैक्टर के अंदर तो हमें मिट्टी भरनी पड़ेगी। चलो भाई इसके अंदर मिट्टी भरते हैं। ये 1, ये 2, ये, अरे ये क्या चीज़ है भाई? ये तो एक गोट लग रही है। ओ नो, ये तो मिट्टी के अंदर दब गई है। तो इसे तो हमें यहाँ पे रखना पड़ेगा। चलो इसको भी, ये भी हमारा डियर है, इसको भी हम यहाँ पे रख देते हैं। चलो भाई इसको भी रख दो फटाफट से। तो इसको भी हम मिट्टी के अंदर बैठा देंगे यहाँ पे। अभी और क्या है? ये तो एक काऊ है, इसको भी हम उठा लेते हैं। चलो भाई चलो, देखो ये कितनी बड़ी काऊ है। इसको भी हम उठा के यहाँ पे रख देंगे। तो देखो अभी ये तीनों बच गए हैं। चलो अभी आगे चलते हैं ट्रैक्टर को लेके। अभी आगे देखते हैं 3 नंबर में क्या निकलेगा। तो 3, 2, 1, और ये, अरे नहीं, इसके अंदर तो एक डायनासोर निकला है। ये काट तो नहीं लेगा? अरे नहीं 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 नहीं, इसने मेरे हाथ पे काट लिया। रुको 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 रुको। तो अभी हमें इसे गिराना पड़ेगा। तो इससे बचने के लिए हमें कुछ करना पड़ेगा। देखो ये आगे भी जा रहा है। रुको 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 रुको। और इसने इसको भी, डियर को भी खा लिया है। ओह नो। तो अभी 4 नंबर में क्या निकलेगा? अरे वाह, इसके अंदर तो एक टैंकर निकला है। तो ये डायनासोर को गिरा देगा। वाह, चलो टैंकर है, डायनासोर को गिरा दो। तो अभी ये डायनासोर को गिराएगा। और ये आ गया और ये इसने गिरा दिया। वाह, और गिरा दो इसको जल्दी से। देखो इसने डायनासोर को गिरा दिया और ये कितनी स्पीड में चल रहा है। ये तो बहुत ज़बरदस्त टैंकर है। अभी हम इसके डियर को भी बचा लेते हैं। लाओ इसे मुझे दे दो। तो हमारा डियर बच गया और इसको इसके ऊपर बैठा देंगे। वाह, देखो अभी ये दोनों सेफ़ है। वाह, चलो भाई डायनासोर उछट जाओ। और इसके टायर भी कितने बड़े हैं। अब 5 नंबर में क्या निकलेगा? 5 नंबर में, वाह, ये तो एक हेलीकॉप्टर है और एरोप्लेन भी है। इसमें तो पंखा है। चलो इसको बाहर फेंक के आते हैं डायनासोर को। तो डायनासोर को तो हमें जंगल में रखना पड़ेगा। तो उससे हेलीकॉप्टर से इसको बांध के ऊपर ले जाएंगे। चलो भाई ऊपर चलो। तो ये हमारा हेलीकॉप्टर चालू हो गया। वाह, देखो अभी हम इसको कहाँ रखेंगे? हाँ बस इसको यहाँ पे रख दो। चलो अभी ये चला जाएगा। अरे ये क्या चीज़ है भाई? ये तो एक गाड़ी है और रिमोट वाली कार है। वाह, तो इसे तो हमें चालू करना पड़ेगा। देखो ये चालू हो गई। अब एक काम करते हैं, इस डायनासोर को इसके ऊपर रख देंगे। चलो भाई डायनासोर, नहीं पर ये गाड़ी तो काफ़ी स्पीड में चलती है। कोई बात नहीं, चलो हम डायनासोर को इसके ऊपर ही रख देते हैं। लो भाई डायनासोर इसके ऊपर बैठ जाओ। अभी इसको घुमा देते हैं और इसके घर पे छोड़ के आते हैं। चलो भाई चलो डायनासोर आगे चलो। ये देखो, चलो अभी यहाँ पे इसको रख देंगे। लो भाई यहाँ पे बैठ जाओ। और रिमोट, अभी 6 नंबर में क्या निकलेगा? तो आप बता सकते हो? अरे 6 नंबर, अरे वाह, इसमें तो एक फ़ोन निकला है। वाह, फ़ोन ये कैसे बजेगा? देखो ये तो डोरेमोन वाला फ़ोन है, आईफोन है ये तो। चलो भाई इसको भी हम इस तरह से बजाएंगे। वाह, अभी इसको हम यहाँ पे रख देंगे। अभी कौन सा नंबर आया? 7 नंबर। वाह, 7 नंबर में क्या निकलेगा? 7 नंबर में है ये एक डोल। अरे वाह, डोल तो काफ़ी अच्छी है ये। चलो भाई डोल आगे चलते हैं। अच्छा, इसको फ़ोन करना है। लो ये रहा तुम्हारा फ़ोन, बात कर लो। तो देखो डोल तो इससे बात कर रही है, इसकी लाइट भी जल रही है। वाह, लो डोल बात कर लो इससे। तो डोल ने घर पे बात कर ली है। चलो अभी इसका मोबाइल दे देते हैं और ये गाड़ी हमारी आ गई है। डोल की गाड़ी भी आ चुकी है। अब डोल इसके ऊपर बैठ जाएगी। वाह, इसके ऊपर बैठ जाओ। और तुम्हारा फ़ोन भी यहाँ पे ही रह गया। रुको रुको रुको, फ़ोन को भी रखना पड़ेगा। तो चलो इनका फ़ोन को भी यहाँ पे रख देते हैं। चलो अभी सब रेडी है, अभी घर चलते हैं।